अपनी थान खे होकर मुख्य मेहमान जी का स्वागत किया जाए और हाँ श्री अश्विनी कोहली जी प्रदेश सशक्त जवानों वो सलामी दी जा ਜੋ ਡੇਕ ਕਮਾਂਡਰ ਕੈਸ ਹੈ ਪੀ ਐਫ ਆਲ ਜੀ ਇਚਾਤ ਯਕੀਨ ਕਰਮ ਜੀ ਸੀ ਜੀ ਅੱਗੇ ਹੁ ਜੋ ਨੌਲਿਕ ਐਸ ਐ ਬੋਲ ਬਹੁਤ ਕਾਸੀ ਸੀ ਹਨਨ ਅੱਗੇ ਆ ਜਾਓ ਯਾਰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ ਪਹਿਲੇ ਸਰਸਵਤ ਟੰਗੜੀ ਪਲਟੂਨ ਕਮਾਂਡਰ ਹੈਡਕਾਸਟੇ ਵਸੰਨਾਥ ਸਿੰਘ ਕੋ ਮਿਸ਼ਨ ਡਿਸਲੂਟ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਹਨ 11ਵੇਂ ਡੀ ਵੀ ਕਾਲਿੰਗ ਕੋਡ ਤੇ ਐਸ ਸੀ ਸੀ ਕੈਡਟ ਟੂਲ ਕਮਾਂਡਰ ਸੀਨੀਅਰ ਅਫਸਰ

चीन अभी भी शर्मा दी, बालों बालों, शर्माने का रहा, कार्यक्रम का मासूमीया, बख्वाश निवाले पंचे अभियार बंता गया है पीटीसी, आज पीटीसी क्या कर रहा है? राज्य का बेस रहेगा ने रिपोर्टर उन्नावन स्कूल पब्लिक स्कूल रिपोर्टर लाइन पब्लिक स्कूल लोगों को चटा सभी देशवासियों आज सभी महान देश के छत्तरवें गणतंत्र दिवस के मौके से मैं आप सब में बहुत बहुत बधाई दिता हाँ ये बधाई सिर्फ इस गल नहीं है कि असं एक सालाना कौमी त्यौहार मना रहे हैं बल्कि इसलिए कि गणतंत्र दिवस की आधारशिला रखने वाले भारत के संविधान ने देश की जमहूरीयत उसकी संप्रभुता आजादी और धर्म निरपेक्षता निरंतर आजादी के समय ना सिर्फ बरकरार रखा है यकीन भारत महान संविधान की खड़ी है संविधान तो है बल्कि यह तकरीबन उन्होंने तीन सौ औशत दिमाग की दूर अंदेशी का तोहफा है जिन्होंने उन्होंने वालों तीन साल की कड़ी मेहनत करके देश में समर्पित किया गया समस्त देश संविधान में वापि कमेटी के इन तीन सौ मैंबर कमेटी के प्रधान डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का सदा नहीं रहेगा साथियों इस गल में कोई भी दौरा नहीं है कि देश बहुत माड़िया अपने आप वर्ग का एक मुल्क है जिसकी मिसाल दुनिया के किसी भी होर मुल्क नहीं मिलती है ये वो मुल्क है जिस इशाया चार अरब लोग मजहब बोली सिरका सभ्याचार अगर रहन सहन की शैली की भिन्नता होने के बावजूद आपसी प्यार मुहब्बत अगर सौहार्द इकट्ठे वसों कर रहे हैं हर 200 किलोमीटर के फासले से जीवन जाय के हर आयाम में विविधता देखने मिलती है यह हैरानी की गल है कि इनी विविधता होने के बावजूद भारत में जमहूरीत पिछले अठहत्तर सालों को बरकरार है आजादी को लेकर हूं तक देश ने जो तरक्की की है उसने देश का हर वर्ग शलाघा का पात्र है चाहे इस देश का दुनिया की चौथी सब तो वही अर्थव्यवस्था बनना हो चंद्रमा चंद्रमागन उ अपनी पहुंच करना हो होनी विशाल मेडिकल तकनीकी सिक्ख्या होर खेतों के दे हो दे विच, दुनिया में अपना परचम लहराने की गल हो आजाद होने के समय से लेकर हूं तक बहुत लंबा रास्ता तय किया है लेकिन उपलब्धियों के चलते सबू अपने सामने खड़ी चुनौतियों नजरअंदाज नहीं करना चाहता अत तो किनारा दरकिनार नहीं हो सकते कि अभी भी सा गुरबत के आर्थिक समाजिक पशरेवा देश की जनसंख्या का एक बड़ा भाव प्रस्त है असि इस गलोल्यो नहीं कर सकते कि देश की जनसंख्या का किस्सा जहां पढ़े लिखे वर्ग के लोग ही हैं ਅਧਿ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਅਤੇ ਵੀਰੋੜੀ ਦੀਆਂ ਰਿਵਾਜਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਨ ਅੱਜ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਤਰੱਕੀ ਦੀ ਗੱਦੀ ਨੂੰ ਹੀ ਵੰਡ ਰਹੇ ਹਨ ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੋਈ ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਧਰਮ ਕੇਤਰ ਬੋਲੀ ਅਤੇ ਜਾਤ ਪਾਤ ਦੇ आधार ਤੇ ਵੀ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਕਈ ਨਾਗਰਿਕ ਆਪਣੀ ਉਸ ਬਹੁਮੁੱਲੀ ਉਜੜਾ ਦਾ ਨਾਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ ਜੋ ਕਿ ਦੇਸ਼ ਨਿਰਮਾਣ ਅਤੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਤਰੱਕੀ ਦੇ ਲੇਖੇ ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਜਾ ਚੁਕਿਆ ਹੈ ਮੇਰਾ ਮੰਨਣਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਤੇ ਦੇ ਤੱਕ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਹਰ ਨਾਗਰਿਕ अपनी मेहनत उद्यम दूर और दूरदेशी सोच के प्रति बनता अपना करतव नहीं निभाता है उन्नी देर तक अभी अपने देश की आजादी ने सुर जारा के सपनों का देश बनाने के मांझे रहेंगे अजोके समय में लोड है कि हर व्यक्ति करम कांड रीति रिवाजों में दरकिनार करता हुआ विज्ञानिक दृष्टिकोण अपनावे आने वाले समय में कौम सभ्यता ही आज अ समय विग्न तकनीकी के खेत में निवेश कर निवेश कर रही है। हैं लिहाजा सू सू खुद के आने वाली अपनी नस्ल विज्ञानिक सोच और तकशील जीवन जांच पैदा करनी चाहिए है सबूना से मनना पड़ेगा कि पंडित जवाहर लाल नहरू ने कई मेहनत विगन और आधुनिकता देश की तरक्की का आधार मानिया शिवजी आदम भगत सिंह की तरजीह भी कौल बनजूदिया हथियार नहीं बल्कि आधुनिक युग की विद्या समाज में बराबरी समानता थी से सूं महापुरखा पैरा देंदे हुए अपनी जीवन सकारात्मक सोच लेके आशी है मैं खुशी है कि साढ़े प्यारे प्रांत पंजाब सरकार वालों कई नवे के उपराले करके सूबे की प्रगति तरक्की को उत्साह दिता जा रहा है राज्य सरकार वालों घर घर विद्युत मेडिकल सहूलत प्रदान करने में

आने वाला समा साहर साबे साल्क वास्ते बहुत कुछ ना आज मुख्यता लेके आएगा मैं सारे नगर वासियों को एक बार फिर तो छत्तर गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत मुबारकबाद दिंग जय हिंद जय हिंद